God. मैं कहना चाहता हूं उसकी वेदी जलती रहेगी, क्योंकि जब आपने अपना घुटना टेका, कन्फेस किया, वो वेदी जलती रहेगी। अगर आप उससे दूर हुए तो उसे चिढ़ मचेगी। क्यों मचेगी? कि ये फिर से गुनाह वाली जिंदगी में वापस गया है और वापस मेरे पास नहीं आया। क्यों नहीं आया? क्योंकि इसका मन अब मेरे से दूर हो गया है। मैं आपको बोलना चाहता हूं, इजराइली 40 साल तक गुनाह करते गए थे। I'm going to tell you, Israelis were do the sin at 40 days. बार 40 साल तक समय मिल गया उन्हें। That continuously they did the sin. पर वो मुड़े नहीं, इसीलिए वो नाश हो गए। But they didn't back, therefore they get destroyed. 99 में मुड़ गया था जब यूनान ने प्रचार किया था, कहता वापस आ जाओ। That he said, come back. और उसकी दया आ गई। Then his mercy came. इसलिए पहला शमूएल उसकी 12 की 21 आयत में लिखा है, कहता कि परमेश्वर अपनी प्रजा को कभी तजता नहीं है। Therefore, First Samuel says God don't like this kingdom. परमेश्वर कभी भी अपने लोगों को कभी छोड़ता नहीं है। That God not leave their people. मैं आपको बोलना चाहता हूँ, I want to tell you, अंदर परमेश्वर का आत्मा है, those who have the Spirit of God, उसे हर समय पर उठाएगा। then He make you rise up all the time. He make you rise up every time. उठाएगा। He make you rise up. आत्मा इसीलिए मिला गया है कि आप उठ जाओ और आगे बढ़ो। You got the Holy Spirit that you rise up and go forward. आत्मा आपकी मददगार है। Holy Spirit is your helper. और वो आज आपको चलाना चाहता है। And He wanna make you walk today. बनाना चाहता है। He wanna make you rise up. मजबूत बनाना चाहता है। He wanna make you strong. कोई शर्मिंदगी देना चाहता है। He wanna give the shame to the evil. देना चाहता है। यीशु मसीह के नाम में। He wanna give you success in the name of Jesus.